हेलो गाइस, स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। ये हिंदुस्तान गैस ट्रैक्टर सर्विस सेंटर है। ये हरपालपुर में है। देख सकते हैं आप, यहाँ पे ट्रैक्टर का काम होता है, इंजन वगैरह सर्विस, हाइड्रोलिक। देख सकते हैं यहाँ पे पवन मिस्त्री इंजन का काम कर रहे हैं। ये पवन मिस्त्री हैं हरपालपुर के। देख सकते हैं इंजन का काम करते हुए कितना अच्छा काम करते हैं। बेटू मिस्त्री हैं जो हेड की सफाई कर रहे हैं। बहुत अच्छा काम करते हैं। इनके यहाँ आइए, अपना काम करवाइए। सब्सक्राइब करना गाइस, सपोर्ट करना, आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। धन्यवाद।